गया, इसको बनाना है बनाएंगे। स्लेटिंग नट भी नहीं है इसमें। बुझ गया वो ये। भी गया है तो खराब है। ये तो बड़ा पुराने ज़माने का है। पुराने ज़माने का है, पहले आया था अब तो सुतली वाले आ गए। फ्रेशियर वाले। सुतली वाले, फ्रेशियर नहीं बोलते। फ्रेशियर का मतलब होता है हवा बाहर निकालने वाला। वो जो ऐसे खींचते हैं 3-4 बार वो बटन। दो रस्सियाँ लटकी रहती है, एक हाँ घुमाने के लिए एक चलाने के लिए। अब इसी का अल्टरनेट आया ना, वो बड़ा करके निकाला है, बड़ा बढ़िया करके, मगर वो दमदार नहीं है। मोटर ठीक है, उतनी भी दमदार नहीं है, ज़्यादा पुराना नहीं है। ग्राइंडिंग तो हम करते थे पहले।
बहुत दिक्कत होती बैठने में। का है छोटी कुर्सी है, बड़ी ले आओ छत से, वहीं बारी पड़ी है। बड़ी लगाओ तो जगह ही बची नहीं। गड्ढा ही खनना है हमको। जगह है नहीं, फालतू में एक्स्ट्रा हो रखा है। हमने तो अजय के यहाँ आगे वाले कमरे में बिछी नहीं है, गद्दा नहीं बिछा है, परंतु है। हमने कहा रखना हो तो रख लो, जब जरूरत होगी हम तब ले लोगी तो हम ले लेंगे। और यहाँ से तो होता है, क्या बोले? नहीं लेना तो है। चप्पल टूट गया हुआ है, बताओ। बहुत दिनों के बाद आए हैं ये पंखे। है उसका वही बामोज फिर कौन आया उसका, इसको हम सुला ही रहे थे। मैंने यार अभी तो नहीं आ पाएंगे, पता है भैया लाइट नहीं आ रही है, स्टोर बंद है।